नमस्ते दोस्तों। हमारे इस वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आप लोगों का स्वास्थ्य कैसा है और पढ़ाई में निरंतरता बनी हुई है कि नहीं बनी हुई है? आप ज़रूर जवाब दीजिएगा। आज हम कुछ अलग मुद्दों पे आप लोगों से बात करना चाहते हैं। एक्चुअली 2-3 दिन से हम वीडियो नहीं बना रहे थे, हमारा भी स्वास्थ्य ठीक नहीं था। हम डॉक्टर को गए दिखाए। जो खाँसी वाली प्रॉब्लम हमने बहुत पहले वीडियो में आप लोगों से बताई हुई थी और इसी वजह से थोड़ी-सी समस्या हो रही थी, तो हमने सोचा डॉक्टर को अब दिखा लिया जाए, भाई काफ़ी देरी हो गई है। तो डॉक्टर को हमने दिखाया, तो वो डॉक्टर मतलब एलर्जी वाली ही खाँसी बताए डॉक्टर, दवा दिए हैं, आराम भी है। दवा की वजह से थोड़ा-सा ये रहता है कि सुस्ती रहती है और जैसे नींद सी आती रहती है, बट कोई नहीं, हम चाय के साथ आप लोगों के समक्ष उपस्थित हुए हैं और हम पढ़ने के लिए बैठे, तो हमने सोचा आप लोगों से कुछ बात कर ली जाए। यही सब बातें हैं। आज हम उस मुद्दे पे बात करना चाहते हैं जो एक देश के विकास के लिए आंदोलन का रूप ले लिया है। एक्चुअली हम उसकी बात करना चाहते हैं जो छात्र द्वारा आंदोलन किया जा रहा है, जिसकी चर्चा हमारे पूरे देश में है और ये चीज़ें शुरू कहाँ से होती हैं, आखिर छात्रों की माँगें क्या हैं और इसका उद्देश्य क्या है, इससे हमें क्या सीख मिलती है। आज हम इन सब चीज़ों को लेकर के आपसे बात करना चाहते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि कई दिनों से मतलब वही है ना कि हमारे देश के युवा ही जो हैं वही देश का भविष्य हैं। एक युवा मतलब एक शिक्षित युवा ही देश को कितना विकसित करना है, कैसे करना है, वही निर्धारित कर सकता है। जिस देश के युवा असंतुष्ट हों, उस देश का विकास तो बिल्कुल ठप हो जाएगा, वो विकासशील श्रेणी में ही आ जाएगा। बट क्या किया जाए? कुछ सरकार कुछ क्या बहुत ज़्यादा बहुत हद तक सरकार छात्रों की अपेक्षाओं पे खरी नहीं उतरती है। इसी वजह से कि छात्रों में आक्रोश सा रहता है। उनकी बातें ऐसा उनको लगता है कि उनकी बातें नहीं सुनी जा रही है। ये पेपर लीक की समस्या और बिल्कुल निष्पक्षतापूर्ण पेपर नहीं कराया जाना और मतलब भ्रष्टाचार की समस्या, इन सब मुद्दों को लेकर के छात्रों के बीच वही होता है ना कि एक चिंगारी पूरे जंगल को जला करके राख कर सकती है। उसी प्रकार ये थोड़ी-थोड़ी चीज़ मतलब क्रम वाइज़ वही है कि इतने दिनों से छात्र बर्दाश्त करते गए, बट जब उनका गुस्सा फूटा तो एक आंदोलन का रूप ले लिया और शायद सरकार ये कभी पहले सोची भी नहीं होगी। इसके पहले भी जितने आंदोलन हुए, जैसे किसान आंदोलन हुआ और ये जो पहलवानों के द्वारा आंदोलन किया गया था, तो उन सबको मतलब सरकार के द्वारा कुछ टाइम में ही उसकी समस्या का समाधान हो गया था। बट ये जो शायद सरकार ये नहीं मतलब वही है कि पहले तो सरकार इग्नोर की, सबसे बड़ी गलती। जब हज़ारों की ही संख्या में छात्र थे, तब सरकार बातचीत करना नहीं चाही और सोची कि ऐसे ही होगा और फिर छात्र हट जाएँगे, बट नहीं, शायद वो भूल कर दी कि ये हमारे भारत देश के जो भी युवा हैं, ये किसी जाति, पाति, धर्म या किसी पार्टी के मतलब पार्टी के क्या कहते हैं कि पार्टी के सहयोग से या उनको प्रोग्रेस करने के लिए नहीं उपस्थित हुए हैं। वो अपनी माँगें रख रहे हैं, अपनी आवश्यकताओं को रख रहे हैं, उनके अंदर एक सपना है, उसको साकार करने के लिए रख रहे हैं। एक्चुअली जब नीट का पेपर लीक होता है, नीट का क्या ऐसे वही है कि अब तो आंकड़ा आ रहा है सामने कि 7 साल में लगभग 70 पेपर लीक की ऐसे ही मुद्दा आया है। तो जब नीट का पेपर लीक होता है, लगभग 20 छात्र-छात्राओं द्वारा आत्महत्या कर ली जाती है। उन परिवारों के प्रति सरकार की क्या कोई जवाबदेही नहीं है? तो इसी सब चीज़ों को लेकर के छात्रों के बीच आक्रोश होता है और सबसे पहले ये हम आपको बताते हैं कि ये कॉकरोच वर्ड आया कहाँ से। एक्चुअली 15 मई 2026 को चीफ जस्टिस के द्वारा कॉकरोच मतलब ऐसे करके कि परजीवी वर्ड से व्यंग्यात्मक टिप्पणी की जाती है और 16 मई 2026 को अभिजीत दीपके जी के द्वारा
भी सोशल मीडिया पे पोस्ट किया जाता है, वहीं से ये वर्ड उठा करके उसे आंदोलन का नामकरण कर दिया जाता है कि जैसे काकरोच, उसको कितना भी दबाओ कुचलो, लेकिन वो अपनी स्थिति में बना रहता है। उसी वजह से छात्रों के आंदोलन का भी नाम काकरोच जनता पार्टी हो गया, सीजेपी। और अब देखिए सरकार क्या करती है। सरकार बच्चों की मांगे हैं कि मतलब छात्र छात्राओं की मांगे हैं कि पेपर निष्पक्षता से हो, उसके लिए कोई कठोर कार्रवाई हो जो पेपर लीक करते हों। और आज तक ऐसे मतलब कुछ लोग जो निम्न स्तर के हैं उनको मतलब पकड़ लेती है सरकार। जो अधिकारी हैं जिनके द्वारा पेपर लीक होता है, जैसे होता है, उन लोगों के ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की जाती है। इन सब चीज़ों को लेकर के छात्र छात्राओं की मांगे हैं। और इस्तीफ़ा देना है शिक्षा मंत्री को। देखिए सरकार आगे क्या करती है, फिलहाल जो भी हो। बट इससे हमें क्या सीख मिलती है? हमें ये सीख मिलती है कि अपनी अपनी चीज़ों को जब तक आप आगे बढ़ के मांगेंगे नहीं ना, तब तक कोई देने वाला नहीं है। ये हमारा एक देश जो है, भारत देश, वो लोकतांत्रिक देश है। हमारे ही द्वारा सरकार को चुना जाता है। और जब सरकार कुछ सुनती नहीं है, तानाशाही मतलब प्रक्रिया अपनाती है, तो हम आंदोलन के द्वारा अपनी बातों को रखते हैं। देखिए आंदोलन करने का ये मतलब नहीं है कि बिल्कुल विरोध करो या ऐसे। देखिए जो चीज़ें संवाद से, बातचीत से समाधान इसका हो सकता है। अब सरकार कुछ पहल कर रही है, हमारे जो हैं मंत्री जी जेपी नड्डा जी द्वारा, जितेंद्र सिंह जी द्वारा, आज पीएम के द्वारा भी पोस्ट किया गया है कि हम छात्रों के हित को सर्वोपरि रखे हैं। और इसी सब चीज़ों को लेकर के अब सरकार आगे पहल कर रही है। पहले तो सरकार को भी लगा कि ये बस आंदोलन जैसे पूर्व आंदोलन के जैसे कुछ दिन रहेंगे और हमारे द्वारा फिर दबा दिया जाएगा। बट शायद सरकार भूल गई कि ये देश के युवा हैं और इनके अंदर जो चिंगारी जल रही है ना, शायद वो किसी भी पानी से बुझ नहीं सकती है। और सरकार को तो खुश होना चाहिए कि हमारे देश के युवा इतना जागरूक हैं, वो शिक्षा के प्रति इतने जागरूक हैं कि अपनी मांगों को रख रहे हैं। बहुत से ऐसे परिवार हैं, वो कितने कष्ट से अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, और जब उनको अवसर से वंचित कर दिया जाता है तो मतलब वही है ना कि छात्र छात्राओं के मन में भी कुंठा का भाव आ जाता है, और फिर वो बस एक रास्ता अपनाता है, आत्महत्या। तो बाकी ये तो बहुत क्या कहा जाए कि बहुत बुरी स्थिति है। पेपर होता है, पेपर का पैटर्न बिल्कुल अलग होना, अच्छे से निष्पक्षतापूर्ण कॉपी चेक न होना, परीक्षा अच्छे से न करवाना, इन सब चीज़ों को लेकर के जो हमारे देश में समस्याएं हैं, यही सब चीज़ों को लेकर के आंदोलन हो रहा है। इसका परिणाम क्या होगा? देखिए हम ये नहीं कहते हैं कि आप बिल्कुल विरोध कीजिए, किसी पार्टी का सपोर्ट कीजिए, धर्म जाति कोई भी मतलब कुछ भी नहीं। और ऐसा उनका उद्देश्य भी है कि वो किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, किसी धर्म जाति इन सब को लेकर के नहीं बात कर रहे हैं, बस उनकी अपनी मांगे हैं और वो सरकार द्वारा पूरी कर दी जाए तो शायद आंदोलन स्थगित हो जाए। अब आगे देखिए क्या होता है। बट इस चीज़ों में आप अपनी पढ़ाई की निरंतरता मत खोइएगा, उसको क्रमानुसार जारी रखिएगा, क्योंकि तैयारी और पढ़ाई से ही हमारे सपने पूरे होंगे। और हम अपने देश को एक विकसित श्रेणी में ला करके खड़ा करेंगे। बाकी हमारी इस वीडियो से आप लोगों को जानकारी तो ज़रूर मिली होगी कि कैसे एक मतलब छात्र कैसे एक कई मुद्दा मिल करके एक आंदोलन का रूप ले लिया और इतनी भयावह स्थिति आ गई। बाकी बातें हम अगले वीडियो में अपने करेंगे। और आप लोगों को अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।